जय हिंद दोस्तों, वेलकम टू ऑल इन दिस पर्टिकुलर सेशन जहां पे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सिक्वेंशियल इंटरनेशनल अफेयर न्यूज़ व्हिच इज़ रिलेटेड टू इंडिया चाइना टाइज. यू नो दैट चाइना इज़ अ ड्रैगन व्हिच इज सिटिंग राइट नेक्स्ट टू द इंडियाज बॉर्डर. और उस कॉन्टेक्स्ट में द ग्रेटेस्ट फॉरेन पॉलिसी चैलेंज फॉर इंडिया इज हाउ टू टैकल एन एस्पायरिंग हेजेमन व्हिच हैज़ अ वेरी रोक्स intentions, which has very unipolarity mindset, which is suffering from the Middle Kingdom syndrome, where you have a highly ultra-nationalistic leader, Xi Jinping, who is on a mission to make China the global power by changing the status quo. So in this context, India-China relations has become a very important relation to ponder about. It is very much relevant from your exam perspective, and also for an ordinary person, someone should be aware about this particular relation. Hence, in this context, I will try to make this lecture, which is accessible for any section of the people who is preparing for the exam or who is not preparing for the exam. So keeping that in mind, I've prepared this video so that this video is fruitful information and full of knowledge for anyone who is going to watch this particular session. So let us try to start with India-China relations. So India-China relations, you know that India-China relations is very complex. India has a huge historical relationship with China. India has huge economic relationship with China. And also there's a geopolitical contest also which is going between India and China. So in this context, the relationship, considering its complexity, our Honorable Prime Minister Modi at Shangri-La Dialogue says that no other relationship of India has as many layers as our relations with China. Because if you consider our layers of friendship with China, so it is not only limited to cultural aspects, it is not only limited to economic aspect, it is not only limited to international aspect, it is not only limited to the convergences which India and China has from the climate convergence perspective. Bahut sare perspectives hain, bahut sare different layers hain in dono countries ke relationship mein, and that is why this relationship has become a very complex relationship of the 21st century, right? So if you have to understand the cultural ties of our relationship, it starts from Fahian and Huanshan, and also the yoga, which you find in somewhere in different form in China and in different form in India. So culturally, historically, our relationship has existed century old, right? But this particular relationship, which has historical ties, has now come to a point which, as per the ORF Foreign Policy Survey 2021, says that US is our best friend. US is the most trusted partner. And in the same survey, it says that China is the biggest threat to India's security. In the same survey, it has categorically stated that China has emerged to be the India's biggest security threat. See, India-China ka relationship 1962 mein sabse pehli war war hua tha. Uske baad se relations has been, you know, kind of a very, not very good, but stable relationship tha. But aaj jab 2020 mein galwan hua hai, China has violated all the international agreements. China has violated all the border agreements. So in this context, China in the current times has emerged to be the biggest geopolitical, geostrategic threat for India. So in this context, hum log ab अपने एनालिसिस को स्टार्ट करेंगे बिटवीन इंडिया चाइना. सो अगर हम लोग 1959 तक बात करते हैं, 1959 तक रिलेशनशिप काफी अच्छे थे. और इसके अच्छे होने का कारण क्या था, आपको पता है, जब 1949 में व्हेन पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना वाज फॉर्म्ड एंडिंग द कॉलोनियलिज्म, और उसके बाद जो चाइना में सिविल वॉर हुआ, उसके बाद जब 1949 में चाइना का स्थापना हुआ, देन इंडिया वॉज द फर्स्ट नॉन सोशलिस्ट कंट्री और नॉन कॉम्युनिस्ट कंट्री टू एक्सेप्ट चाइना. बिकॉज आपको पता है चाइना सिविल वॉर में क्या हुआ था, जब चाइना कॉलोनाइज था, उसके बाद जब कॉलोनियल एम्पायर चले गए, तो फिर चाइना में अंदरूनी एक सिविल वॉर हो गया. और उस सिविल वॉर में बेसिकली दो पार्टी थे, एक था चाइनीज कॉम्युनिस्ट पार्टी विच वॉज लेड बाई नन अनदर देन माओ ज़ेडुंग, और दूसरे तरफ था आपका पास केएमटी, कुमिनतांग पार्टी, केएमटी पार्टी. ठीक है, तो केएमटी पार्टी वॉज फाइटिंग विद सीसीपी, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी. केएमटी पार्टी रिप्रेजेंटेड टू सम एक्सटेंड द लिबरल वैल्यूज, वेयर सीसीपी पार्टी वॉज कंप्लीटली एंटी लिबरल. इट वॉज बेस्ड ऑन दैट कम्युनिस्टिक सेट ऑफ आइडियोलॉजी. और इन दोनों के बीच में लड़ाई हुआ, यूएस सपोर्टेड केएमटी एंड रशिया सपोर्टेड द सीसीपी. इन दिस कॉन्टेक्स्ट द सीसीपी वॉन द वॉर, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जीत गया,
बिकॉज माओ ज़ेडोंग एंजॉयड ह्यूज अमाउंट ऑफ सपोर्ट फ्रॉम द पेजेंट ऑफ द चाइना, और इसी की वजह से केएमटी को भागना पड़ा चाइना से एंड इट वेंट टू एस्टैब्लिश इटसेल्फ इन ताइवान, और इसीलिए ताइवान को हम लोग क्या कहते हैं आज, रिपब्लिक ऑफ चाइना। एंड सीसीपी जो चाइना में रहा उसने चाइना को क्या कहा, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। सो उस समय कंट्रीज के पास ऑप्शन थे विच चाइना टू एक्सेप्ट एज द रियल चाइना, वेदर टू एक्सेप्ट द चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी लेड बाय माओ ज़ेडोंग एज द रियल चाइना, और शैल वी एक्सेप्ट केएमटी विच हैज गॉट इटसेल्फ एस्टैब्लिश्ड इन ताइवान एज द रियल चाइना। सो यूएस वेंट विद एक्सेप्टिंग ताइवान, यूएस ने ताइवान को रिकॉग्नाइज किया एज ऑफिशियल चाइना, दैट मीन्स दे रिकॉग्नाइज द रिपब्लिक ऑफ चाइना। बट इंडिया ऑन द अदर हैंड एक्सेप्टेड चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जो रिपब्लिक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है एज द रियल चाइना। और ये क्यों हुआ, बिकॉज यू नो दैट उस समय नेहरू थे और नेहरूवियन सोशलिज्म था, हमारा एक काफ़ी अच्छा इंक्लिनेशन था रशिया की तरफ, और रशिया चाइना की फ्रेंडशिप बहुत अच्छा थी बिकॉज दोनों कॉम्युनिस्ट कंट्री थे एंड दे बोथ वर फाइटिंग टू अरेस्ट द इन्फ्लुएंस ऑफ यूएस इन दिस पर्टिकुलर रीजन। दे डिड नॉट वॉन्टेड कैपिटलिस्ट आइडियोलॉजी टू परपेचुएट इन साउथ एशियन एंड ग्रेटर एशियन रीजन, और इसीलिए रशिया चाइना ने 1950 में 30 साल का फ्रेंडशिप ट्रीटी भी किया। तो इस समय रशिया चाइना इंडिया की रिलेशंस काफ़ी ठीक ठाक थी, ऑल्दो इंडिया हैड रिलेशंस विद यूएस बट स्टिल इंडिया हैड अ गुड रिलेशन विद रशिया एज वेल एज चाइना। यहाँ तक सब कुछ ठीक चल रहा था, उसके बाद प्रॉब्लम आपकी होने स्टार्ट हुई, राइट। तो पहले समझते हैं 1950 में, देखो इंडिया बिकेम द फर्स्ट नॉन सोशलिस्ट ब्लॉक कंट्री टू एस्टैब्लिश डिप्लोमेटिक रिलेशंस विद द पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना एंड इट रिजेक्टेड विद चाइना द ताइवान दैट इज नोन एज रिपब्लिक ऑफ चाइना। और इस चाइना को हम लोग क्या कहते हैं, जो अभी का करंट चाइना तुम देखते हो, दैट इज द पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना। 1954 में सिमिलरली नेहरू साइन द पंचिल एग्रीमेंट। पंचिल एग्रीमेंट के अंदर पांच बेसिक प्रिंसिपल्स हैं जिसके थ्रू इंडिया लिव्स पीसफुली विद चाइना। तो इसमें है बेसिकली नॉन इंटरफेरेंस इन ईच अदर मैटर्स, रिस्पेक्ट फॉर सॉवरेनिटी एंड टेरिटोरियल इंटीग्रिटी, ठीक है, म्यूचुअल इंटरेस्ट्स। सो ये पांच प्रिंसिपल्स के आधार पर इंडिया चाइना का दोस्ती को एस्टैब्लिश किया जाता है। बट नाउ स्टार्टेड टू कम द प्रॉब्लम। 1959 में दलाई लामा फ्लेड टू इंडिया और इंडिया ने उनको सराहना दिया, इंडिया सेड दैट येस यू कैन लिव, और इसके बाद से चाइना स्टार्टेड टू एक्स अप द एंटे अगेंस्ट द इंडिया विच फाइनली कल्मिनेटेड इन 1962 इंडो चाइना वॉर। और ये वॉर इतना डिसाइसिव वॉर था, ये टर्निंग पॉइंट था जो इंडिया चाइना एक तरीके से उस समय इतना क्लोज रिलेशनशिप था और वो सोचते थे कि द फ्यूचर विल बी ऑफ एशियन सेंचुरी विच विल बी लेड बाय चाइना इन इंडिया, इट विल नॉट बी लेड बाय द वेस्ट लेड ग्लोबल ऑर्डर, रादर द फ्यूचर इज ऑफ एशिया एंड हु आर द मेजर पावर्स ऑफ एशिया, इट इज द इंडिया एंड चाइना विल बी द फ्यूचर पावर। बट दिस 1962 वॉर विच एस जयशंकर इन हिज बुक द इंडिया वे ऑल्सो टॉक्स अबाउट दैट दिस वॉर हैज नॉट ओनली लेड टू डिफीट ऑफ इंडिया, रादर इट हैज लेड टू डिफीट ऑफ ट्रस्ट ऑफ इंडियंस ऑन चाइनीज। So that's why this war has a huge mindset impact on many Indians. So अभी तक हम लोग 1962 वॉर में हमें ऑब्वियस बात है हार हुआ, बट हमारे हार से केवल हमारा वॉर हार नहीं हुआ बल्कि इस पूरे एशिया का हार हुआ, बिकॉज दैट लेड टू इंडिया अंडरस्टैंडिंग दैट चाइना एट वन पॉइंट ऑफ टाइम, बिकॉज चाइना इज अ क्लोज सोसाइटी, चाइना इज नॉट ओपन सोसाइटी, द क्लोज सोसाइटी ऑलवेज हैज टू वर्क ऑन प्रोपोगंडा, ऑलवेज वर्क्स ऑन हाइपर नेशनलिज्म। So China will be always a threat to India. So 1962 war ke baad Indian policy makers were quite clear about this, right? So 1962 mein jab vision of Asian century break ho gaya, China Pakistan ka axis yahi se emerge karna start hua. To aapko pata hai ki 1960-70 ke beech mein aapko global order kaafi change ho raha tha. Isko main thoda sa aapko summarize karke batata hu. To ek taraf aapne dekha 1962 mein aapka India China war hua. China started to increase its friendship with Pakistan. यहीं पे China Russia का जो एक close friendship हुआ करता था वो भी 1960-70s के बीच में खराब होने लगा। आपको पता है Sino-Soviet split हुआ 1968 में, China और Russia border पे लड़े और उसकी वजह से China के लिए जो सबसे बड़ा threat उस समय US था, आज US को replace करके Russia became the biggest threat for China, right? तो China के लिए biggest threat अब कौन बन गया है, Russia। और यहीं पे यूएस को समझ में आ गया था कि दिस इज द राइट मोमेंट व्हेन आई कैन टेक चाइनीज पीपल ऑन माय साइड टू काउंटर द कम्युनिज्म। तो यहीं पे आपको पता है किसिंजर साहब ने सीक्रेट विजिट किया चाइना में, उसके बाद निक्सन यूएस के प्रेसिडेंट चाइना विजिट करते हैं और उसकी वजह से इन दोनों का रिलेशनशिप बढ़ा।
और इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने देखा किस तरीके से नया जियोपॉलिटिकल एक्सिस बन के आया 1970 के लगभग, जहां पे एक तरफ इंडिया रशिया था। आपको पता है इंडिया ने 1971 में रशिया के साथ ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप भी किया ड्यूरिंग द बांग्लादेश वॉर, और दूसरे तरफ कौन सा जियोपॉलिटिकल एक्सिस था, दैट इज ऑफ चाइना, पाकिस्तान एंड यूएस। अब ये दो ब्लॉक में यहां पे हमारा पॉलिटिक्स पट गया था, राइट? 1962-1988 कोल्ड पीस था, तो आपको पता है ये पूरे इस जो पूरे 1960 से लेके 88 तक का जो पीरियड था, यहां पे हमने देखा था जो दो जियोपॉलिटिकल ब्लॉक्स में बट चुके थे ये लोग, एक तरफ यूएस चाइना पाकिस्तान, दूसरी तरफ इंडिया रशिया, तो रिलेशनशिप काफी डेटोरिएट की इस पीरियड में, बट स्टिल द टू कंट्रीज रिलेशनशिप डिड नॉट डेटोरिएटेड टू अ पॉइंट वेयर दे हैड टू फाइट विद ईच अदर। तो 1962 वाला वॉर जैसा इंसिडेंट रिपीट नहीं हुआ, मतलब वॉर नहीं हुआ दोनों कंट्री के बीच में, चाइना इंडिया के बीच में, बट दैट डज नॉट मीन कि चाइना इंडिया का रिलेशनशिप बहुत अच्छा था, इसलिए उसको हम लोग एक्सप्लेन करते हैं इन अ वर्ड नोन एज कोल्ड पीस। पीस वॉज देयर बट इट वॉज नॉट आउट ऑफ लव, रादर इट वॉज आउट ऑफ कंपल्शंस। दोनों की इकॉनमी ठीक ठाक चल रही थी, दोनों की इकॉनमी में उतना ज़्यादा यू नो ग्रोथ नहीं था, सो दैट वो मिलिट्री अगेन वापस से रिवाइव करें और एक्सपैंड करें, इसलिए पीस तो था, दैट मींस बोथ कंट्रीज डिड नॉट गॉट इन्वॉल्व इटसेल्फ इन वॉर, बट दैट डज नॉट मीन कि बोथ कंट्रीज वर एंजॉइंग देयर बेस्ट पॉइंट ऑफ टाइम। देयर रिलेशनशिप्स वर फाइन, इट वॉज स्टेबल, बट नॉट इट वॉज वेरी गुड। सो दैट्स वाई आई से दैट 1960 से 88 के बीच में द रिलेशनशिप कुड बी बेस्ट डिस्क्राइब्ड एज कोल्ड पीस। नेक्स्ट कम द फेज थ्री, दैट इज अ फेज ऑफ पीसफुल राइज दैट स्टार्टेड फ्रॉम 1988 से लेके 2008 ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस, उस समय की बात हो रही है, ठीक है? तो पहला रिलेशनशिप अच्छा, 1962 वॉर में रिलेशनशिप खराब हुआ, उसके बाद नया जियोपॉलिटिकल एक्सिस इमर्ज कर गया, उसके बाद कोल्ड पीस था, बट अब बोथ द कंट्रीज वेंट ऑन अ पीसफुल राइज। पीसफुल राइज का मतलब दोनों कंट्री शांति से आगे बढ़े। यू नो दैट 1990 में इंडिया ने एलपीजी रिफॉर्म किया, 1970s, 80s के लगभग देन जियोपिंग, उस समय जो चाइना के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने भी अपने इकॉनमी को रिफॉर्म किया, सोशलिज्म विद चाइनीज कैरेक्टरिस्टिक्स, ठीक है? तो यहां पे दोनों कंट्री ने अपने आप को ओपन किया और रिफॉर्म किया। तो इसी कॉन्टेक्स में देखते हैं क्या क्या डेवलपमेंट्स यहां पे हुए थे। 1988 में राजीव गांधी विजिट करते हैं बीजिंग में, और ये बहुत इंपॉर्टेंट विजिट होता है बिकॉज जो 1962 के बाद से जो रिलेशनशिप्स आपको एकदम ठंड पड़ी हुई थी, इस रिलेशनशिप को अगेन रिवाइटलाइज किया गया, बिकॉज इंडिया हैड अ इकोनॉमिक कंपल्शन दैट इंडिया ऑल्सो वॉन्टेड टू ग्रो, एंड टू ग्रो इट नीडेड अ पीसफुल बॉर्डर, एंड दैट्स वाई राजीव गांधी विजिटेड टू चाइना। और उस समय के जो चाइनीज के जो लीडर थे, आपको पता है डेंग जियोपिंग, और डेंग जियोपिंग वॉज दैट गाई हु हैज लेड ऑल द फाउंडेशंस ऑफ चाइनीज इकॉनमिक ग्रोथ। तो आज जो चाइना ने डबल डिजिट से ग्रो किया है, इट कुड हैव नेवर बीन पॉसिबल बिकॉज ऑफ डेंग जियोपिंग। डेंग जियोपिंग के पहले कौन थे? माओ ज़ेडोंग, और माओ ज़ेडोंग के समय चाइनीज इकॉनमी कंप्लीट कोलैप्स पे थी, लोग भूखे मर रहे थे, बिकॉज चाइना वॉज कंप्लीटली इन्वॉल्व इन दैट जियो पॉलिटिक्स, इट वॉज नॉट फोकसिंग ऑन जियो इकॉनमिक्स। बट वेन डेंग जियोपिंग केम टू पावर इन 1978 इन चाइना, दैट गाय वॉज प्रैग्मेटिक। He knew that without economic success, we can never have that military capability. And that's why Deng Xiaoping invested all its time in building the Chinese economy. Aur isi samay Deng Xiaoping ka bahut important slogan bhi tha, that was keeping a low profile and binding time. Ki China ko ab geopolitics mein nahi aana chahiye, China ko global hegemony aur ye sab cheez mein nahi jana chahiye. We should just be quiet, we should focus on our internal development, time will speak for us. तो इसलिए चाइना ने अपने जितने भी ये सब लड़ाई झगड़े थे, ग्लोबल ऑर्डर में अपना स्टैच्योर था, उन सब कॉन्टेस्ट में गया ही नहीं, एंड चाइना वॉज कंप्लीटली फोकसिंग इटसेल्फ ऑन इकॉनमी। और इंडिया भी आपको पता है 1990 के बाद व्हेन इट शिफ्टेड टूवर्ड्स लिबरलाइजेशन एंड प्राइवेटाइजेशन, तो हमने अपने जो आइडियोलॉजिकल बायसनेस था, दैट बायसनेस वॉज ऑफ सोशलिज्म, उसको शेड अप कर दिया, एंड वी ऑल्सो बिकेम प्रैग्मेटिक, we also started to focus on geo economics. So 1990 ke baad, because both countries were very pragmatic, they were thinking about geo economics, and that led to huge amount of convergences between the two countries. Aur isi context mein ye dono country apne dosti ko acche se badhana start kiye, isiliye hum log kehte hain is phase ko peaceful rise. 1993 and 1996 mein peace and tranquility agreement bhi hua. Aapko pata hai 2000 ke samay RIC aur BRICS jaise platform banaye gaye, इसका पर्पस था अमेरिकन हेजेमनी को चेक करना एंड टू एंश्योर अ मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर।
सिमिलरली 2003 में वाजपेयी विजिट करते हैं चाइना में, विच लेड टू इवोल्यूशन ऑफ टाइज, आवर टाइज गॉट कन्वर्टेड इनटू स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप। 2013 में अगेन बॉर्डर डिफेंस कोऑपरेशन एग्रीमेंट होता है। तो यहां पे चीजें काफी ठीक चल रही है बिकॉज दोनों कंट्री दूसरे को दुश्मन की तरह नहीं देख रहे हैं, रादर बोथ कंट्रीज आर ट्राइंग टू कोऑपरेट, बोथ कंट्रीज आर ट्राइंग टू मैक्सिमाइज इट्स इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी। लेकिन अब मामला बिगड़ेगा आगे, अब मामला बिगड़ेगा बिकॉज अगेन वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है। सही, देखो कोई भी दो कंट्री का इफ यू हैव टू अंडरस्टैंड द रिलेशंस यू हैव टू फर्स्ट एनालाइज द वर्ल्ड ऑर्डर। वर्ल्ड ऑर्डर का मतलब क्या होता है? वर्ल्ड ऑर्डर बेसिकली गिव्स यू और वर्ल्ड ऑर्डर बेसिकली एक्सप्लेन्स वेयर द पावर इज डिस्ट्रीब्यूटेड। फॉर एग्जाम्पल यू हैव अ यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर, दैट मीन्स पावर इज कंसेंट्रेटेड इन वन पोल। बाईपोलर वर्ल्ड ऑर्डर, दैट मीन्स पावर इज डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग टू पोल्स। सो दिस वर्ल्ड ऑर्डर कीप्स ऑन चेंजिंग, हु हैज पावर। तो अगर मैं कोल्ड वॉर के समय बात करूं तो यूएस एंड यूएसएसआर हैड पावर, बट नाउ इफ यू अंडरस्टैंड देन द मेजर पावर इज विद द यूएस एंड चाइना, बट अपार्ट फ्रॉम इट देर आर मेनी अदर स्मॉल मेजर पावर्स सच एज इंडिया, मिडिल पावर जिसको हम लोग कहते हैं, इंडिया, ब्राजील, साउथ अफ्रीका, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया, ये सब हमारे मैंने मिडिल पावर होंगे। तो ये वर्ल्ड ऑर्डर जब चेंज होता है उसके हिसाब से दो कंट्रीज के रिलेशनशिप भी चेंज होते हैं। तो 1970 में हमने देखा जो उस समय की वर्ल्ड ऑर्डर थी, जहां पे एक तरफ आपको इंडिया को रशिया की तरफ आना पड़ा और चाइना, पाकिस्तान, यूएस को आना पड़ा, अब ये वर्ल्ड ऑर्डर चेंज होगा। अब ये वर्ल्ड ऑर्डर कैसे चेंज होगा? बिकॉज ऑफ बहुत सारे डेवलपमेंट्स हुए 2012-2014 उस समय के लगभग। एक तो आपको पता है 2014 में जब रशिया ने क्राइमिया को एनेक्स किया और रशिया का चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी इस कॉन्टेक्स्ट में बढ़ने लगा बिकॉज रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाना स्टार्ट हुआ, तो यहां से रशिया चाइना की दोस्ती और तेज रेट से बढ़ी। इंडिया को भी समझ में आ चुका था कि पावर एसिमेट्री हमारा चाइना के साथ बहुत ज्यादा बढ़ रहा है बिकॉज चाइना जिस रेट से ग्रो किया है 2008 ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के पास, इट वॉज ह्यूमंगस, इट हैड दिस एक्सपोनेंशियल ग्रोथ। एंड दिस कॉन्टेक्स्ट इंडिया ऑल्सो रियलाइज कि बॉस बहुत ज्यादा एसिमेट्री ऑफ पावर हो रहा है और इतने एसिमेट्री ऑफ पावर होगा तो चाइनीज पीपल और चाइना की जो गवर्नमेंट है वो पक्का फायदा उठाएगी इस मौके का। सो इंडिया ऑल्सो स्टार्टेड टू बिकम वेरी प्रैक्टिकल। ठीक है, तो अब एक तरीके से यू नो वर्ल्ड ऑर्डर एक ट्रांजिशन मोड में जा रहा है। ऑल्दो भी चेंज हुआ नहीं, चेंज अब हुआ है 2020 के बाद, पैंडेमिक के बाद से एक सिग्निफिकेंट चेंज हम लोग देखने को मिल रहे हैं। बट ये जो पूरा चेंज है ये स्टार्ट हो जाता है 2008 ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद। और अगर इंडिया चाइना की बात करें तो ये स्टार्ट होता है 2012 में जब शी जिनपिंग चाइना में पावर में आए और 2014 में जब प्राइम मिनिस्टर मोदी इंडिया में पावर आए, बिकॉज दीज टू लीडर्स आर कंप्लीटली स्ट्रांग, दे हैड ह्यूज कैरिज्मेटिक पर्सनैलिटी, मास अपील, नेशनलिस्टिक लीडर्स, नेशनल इंटरेस्ट के बारे में बात करने वाले लीडर्स। तो अब जो है रिलेशनशिप्स को पता था दोनों कंट्रीज को कि नाउ इफ देयर एनीथिंग हैपेंस इट माइट एस्केलेट। ठीक है, सो नाउ कम टू द फेज फोर, दैट इज फ्रॉम 2014 टिल नाउ। 2012 में आपके पास शी जिनपिंग पावर में आए, 2014 में आपके पास प्राइम मिनिस्टर मोदी पावर में आए, 2014 में प्रेसिडेंट शी इंडिया को विजिट करते हैं, 2015 में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी चाइना विजिट करते हैं, 2017 में इंडिया को एससीओ का मेंबरशिप दिया जाता है। लेकिन अब क्या हुआ, 2017 में डोकलाम स्टैंड ऑफ भी हो गया और डोकलाम स्टैंड ऑफ एक तरीके का बहुत इंपॉर्टेंट अगेन एक पॉइंट था बिकॉज काफी लंबा स्टैंड ऑफ रहा था ये। डोकलाम इज अ रीजन विच इज लाइज एट द ट्राइजंक्शन ऑफ इंडिया, भूटान एंड चाइना, एंड डोकलाम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इंडिया बिकॉज इट लाइज क्लोज टू द चिकन स्नैक, सिलीगुड़ी कॉरिडोर। 2017 में सबसे पहला स्टैंड ऑफ हुआ, बट स्टिल इस स्टैंड ऑफ को कुछ हद तक सक्सेसफुली रिजॉल्व किया गया। आपको पता है इसके बाद दो इनफॉर्मल समिट्स हुए थे। 2018 में इंडियन प्राइम मिनिस्टर गए वुहान में, उसको कहते हैं वुहान इनफॉर्मल समिट। देन 2019 में प्रेसिडेंट शी जिनपिंग इंडिया आते हैं महाबलीपुरम में, इनफॉर्मल समिट, तो अगेन मीट एट ममलापुरम। सो दे एंश्योर दैट द डिफरेंसेस शुड नॉट बिकम डिस्प्यूट। तो अभी तक ठीक है, प्रॉब्लम्स बढ़ने स्टार्ट हो चुके हैं अगेन वापस, वो पीसफुल राइज का फेज खत्म हो चुका है, प्रॉब्लम्स बढ़ रहे हैं यहां पे। ट्रेड रिलेशंस में भी प्रॉब्लम हो रहा था बिकॉज इंडिया हैड ह्यूज ट्रेड डेफिसिट विद चाइना बिकॉज चाइनीज पीपल एंड चाइनीज गवर्नमेंट डज नॉट अलाउ द एक्सेस ऑफ इंडियन गुड्स इन टू देयर मार्केट, और उसकी वजह से यह प्रॉब्लम आता है। देन अगेन द बॉर्डर डिस्प्यूट डोकलाम, तो अब रिलेशनशिप में थोड़ा सा यू नो टेंशंस आने लगा। लेकिन ये जो टेंशन आ ही रहा था उसको एक मेजर पुश मिला इन द ईयर 2020 व्हेन चाइना एंटर्ड इनटू इंडियाज टेरिटरी एंड किल्ड 20 ऑफ आर इंडियन सोल्जर्स।
Now, this was again a 1962 wala moment. Again, a big turning point in India-US, India-China relation. और ये रिलेशन जो 2020 के बाद एक प्रॉब्लम में आया है, ये अभी तक रिजॉल्व नहीं हो पा रहा है और मे बी हो ना पाए. सो फर्स्ट टाइम आफ्टर द 1962 वॉर दैट सोल्जर्स हैव डाइड इन क्लैशेस इन लद्दाख, राइट. देन इसी के बाद क्या हुआ, जो पीएलए पीपल्स लिबरेशन आर्मी, जो चाइना की आर्मी है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी की जो आर्मी है, पीएलए सोल्जर्स इन्वॉल्व इन गलवान क्लैश, जो गलवान क्लैश में जो चाइनीज सोल्जर्स इन्वॉल्व थे, दे वर मेड एज ओलंपिक टॉर्च बियरर इन द विंटर ओलंपिक्स. सोचो ये क्या है, एक तरीके से चाइना प्रोवोक करना चाहता है इंडिया को, इसको सिंबॉलिक कहते हैं, बट ये एक तरीके का प्रोवोकेशन है इंडिया को. एंड दैट्स वाई इंडिया बॉयकॉटेड द विंटर ओलंपिक्स. एंड देन चाइना, अभी आपको पता है रिसेंटली अगेन अरुणाचल प्रदेश में कुछ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट्स का नाम अगेन चेंज करके कहा है, बिकॉज अरुणाचल प्रदेश को साउथ तिब्बत मानता है. फाइनली न्यू लॉ लाया है विच लिस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक स्टेप्स टू सेफ गार्ड द नेशनल सॉवरेंटी. तो चाइना ने एक नया लॉ लाया है, उसमें कहा है कि अगर कोई भी हमारे नेशनल सॉवरेंटी को इंपैक्ट करेगा तो विल रिटेलिएट, विल टेक ऑल द स्टेप्स विच इज रिक्वायर्ड टू प्रोटेक्ट आवर सॉवरेंटी. तो ये था कुछ आपको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव. सो अगेन आई वुड बी समराइजिंग यू, China India relation started on a good note. The relationship suffered after the 1962 war. Uske baad world order change hua, which led to emergence of two geopolitical axes, one US India, US China Pakistan, and on second hand Russia and India. Uske baad aapke paas relationship humne dekha ek peaceful rise ka daur aaya. कोल्ड वॉर के बाद जब कोल्ड वॉर कोलैप्स हो गया, जियो इकोनॉमिक्स दोनों कंट्रीज की प्रायोरिटी हो गई, उसके में कन्वर्जेंसेज आने लगे. And that's why the both countries started to grow with each other. लेकिन ये सब चीजें हो रही थी, इंडिया was growing, but चाइना was growing at a double pace. That led to huge asymmetry in power. और जब इतना asymmetry in power होता है तो psychologically एक country दूसरे country को दबा के रखना चाहता है. और यही हुआ. So the first time it happened in Doklam. And the second thing, the major decisive thing happened in 2020 Galwan, when China violated every agreement and every international law and principles. ठीक है. सो ये आपका historical evolution हो गया India China relations का. अगर आज का relation का हमको status बताना है कि आज का जो relation है उसको कैसे हम best way में explain कर सकते हैं, तो सबसे पहला point जो आपको याद रखना है, complex interdependence, जो Joseph Nye एक scholar है उन्होंने concept दिया है. कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस मीन्स कि इंडिया एंड चाइना आर इंटरडिपेंडेंट ऑन ईच अदर, बट दिस इंटरडिपेंडेंस इज नॉट वेरी सिंपल, इट इज वेरी कॉम्प्लेक्स्ड, बिकॉज इंडिया चाइना पे डिपेंड करता है, चाइना भी इंडिया पे डिपेंड करता है बहुत चीजों में, बट दोनों एक तरफ डिपेंड भी करते हैं, लेकिन दोनों एक तरफ लड़ते भी हैं, प्रॉब्लम्स भी होता है. So, इसी को कहते हैं हम लोग कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस. बट इंटरडिपेंडेंस इज देयर, बट देयर इज नो 100% लव बिटवीन द टू कंट्रीज, देयर आर ऑल्सो सम पॉइंट ऑफ कॉन्टेस्टेशन बिटवीन द टू कंट्रीज. सो ऐसे इंटरडिपेंडेंस को, विच हैज द डायनेमिक्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एंड कोऑपरेशन, इसको हम लोग कहते हैं कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस. सो आज गलवान जैसा इशू हुआ तो क्या इंडिया ने चाइना के साथ खत्म कर दिया रिश्ता? नहीं, हमारा तो ट्रेड और बढ़ गया चाइना के साथ, और यही अब देख लो पाकिस्तान के साथ हमारा रिलेशन ही नहीं है, ट्रेड भी नहीं है. सो चाइना एक अलग चैलेंज है, बिकॉज चाइना के साथ हमारा इंटरडिपेंडेंस खूब है और दूसरी तरफ एक एक्टिव बॉर्डर डिस्प्यूट है. सो ऐसे रिलेशंस को हम लोग कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस कह सकते हैं, कॉन्फ्लिक्ट भी है और कोऑपरेशन भी है. सेकेंड, अगेन वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है. सो ये वर्ल्ड ऑर्डर आपका हमेशा चेंज होते रहेगा. 1960 में वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हुआ, 2014 में रशिया का क्राइमिया, और 2017 में डोकलाम, और 2020 गलवान, अगेन वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हुआ. तो वही जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो चेंज हो रहा है. सबसे पहला क्या चेंज हो रहा है कि चाइना जो है वो यूनिपोलर एशिया चाहता है. जो डेंग शियाओपिंग का था, कीपिंग योर प्रोफाइल लो एंड बाइंडिंग योर टाइम, कि अपना समय आएगा, अभी हमें उन चीजों में नहीं जाना है, अभी हमें केवल जियो इकोनॉमिक्स पर फोकस करना है. नाउ द चाइना थिंक अपना समय आ चुका है, नाउ देयर इज नो पॉइंट इन हाइडिंग आवर स्ट्रेंथ, नाउ व्हाट एवर वी वॉन्ट वी विल डू इट, राइट. सो चाइना वॉन्ट्स टू नाउ अटेम्प्ट यूनिपोलर एशिया, इसलिए तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और ये सब ग्रैंड प्रोजेक्ट्स ला रहा है चाइना. और उसी के लिए इंडिया का जो एसिमेट्री है पावर का, वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम बन के आया इंडिया के लिए. एंड इन दिस कॉन्टेक्स्ट इंडिया इज गोइंग फॉर इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल बैलेंसिंग.
ये पढ़ चुका है हमने, इंटरनल बैलेंसिंग आत्मनिर्भर भारत पीएलआई स्कीम मेक इन इंडिया, एक्सटर्नल बैलेंसिंग क्वाड, और यूएस, यूएस के लिए इंडिया हैज इमर्ज एज अ स्विंग स्टेट एंड एज एन ऑफशोर बैलेंसर। तो इस कॉन्टेक्स्ट में आपका इंडिया यूएस का रिलेशंस काफी बढ़ा है, बिकॉज यूएस को अपना हेजेमनी बनाना है, उसके लिए चाइना को कंटेन करना है, और इंडिया को अपना बॉर्डर पीसफुल चाहिए बिकॉज इंडिया वॉन्ट्स टू ग्रो एंड नॉट फाइट, एंड दैट्स वाई इंडिया अगेन वॉन्ट्स टू ब्रिज इट्स एसिमेट्री ऑफ पावर विद चाइना, एंड दैट्स वाई इट्स टेकिंग द हेल्प ऑफ यूएस एंड अदर वेस्टर्न कंट्रीज। तो इसकी वजह से इंडिया का वेस्ट के साथ, स्पेशली यूएस के साथ रिलेशनशिप काफी बढ़ा है। और इसी के विपरीत अगर मैं चाइना का रशिया के साथ देखूं, तो जो 2014 के बाद क्राइमिया एनेक्सेशन के बाद रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगे, और अब फाइनली रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से रशिया जो कंप्लीटली डिप्लोमेटिकली आइसोलेट हो चुका है, और रशिया हैज कंप्लीटली पाइवोट टुवर्ड्स चाइना, तो वहां पे अब रशिया चाइना पाकिस्तान की रिलेशनशिप काफी तेज रेट से बढ़ रही है, और ऑन द अदर हैंड आपका यूएस और इंडिया का रिलेशन बढ़ रहा है। सो दिस इज द ट्रांजिशन विच द वर्ल्ड ऑर्डर इज फेसिंग जगलिंग अप टू, बिकॉज इज ए ह्यूज फंडामेंटल शिफ्ट विच इज हैपनिंग इन द ग्लोबल पॉलिटिक्स। लाइक माइंडेड कंट्रीज आर कमिंग टूगेदर टू एंश्योर द रूल्स बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर, राइट? सो अभी जो समय है वो आपको कंप्लीटली अलग समय है। तो ये आपको कभी भी रिलेशनशिप जब पढ़ना होता है तो आपको पहले वर्ल्ड ऑर्डर समझना पड़ता है कि किस वर्ल्ड ऑर्डर से ये दुनिया गुजर रहा है, और उसी वर्ल्ड ऑर्डर के कॉन्टेक्स्ट में फिर आपको रिलेशनशिप को समझना पड़ता है, ठीक है? सो ये आपका था अभी का एनालिसिस। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंड, कॉन्फ्लिक्ट भी है, कोऑपरेशन भी है। देन द ट्रांजिशन इन वर्ल्ड ऑर्डर, चाइना का हेजेमेनिक एस्पिरेशंस, चाइना का एस्पिरेशंस ऑफ यूनिपोलर एशिया, इंडिया इज गोइंग फॉर इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल बैलेंसिंग, यूएस के लिए इंडिया का एज अ स्विंग स्टेट इमर्ज करना और एज अ ऑफशोर बैलेंसर इमर्ज करना, लाइक माइंडेड कंट्रीज जैसे फ्रांस हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, जापान हो गया, विच आर ट्राइंग टू एंश्योर कि रूल्स बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर हो, राइट? तो ये सब चीजें आपको ट्रांजिशन हो रहा है, और एक इंपॉर्टेंट ट्रांजिशन जो आई थिंक इट हैज बीन मिस्ड, जो चाइना पाकिस्तान और रशिया, स्पेशली चाइना और रशिया, और स्पेशली रशिया का जो पाइवॉट हुआ है चाइना की तरफ, तो एक नया जियो पोलिटिकल एक्सेस आपका उधर बन रहा है। तो देखो पहले जियो पोलिटिकल एक्सेस यूएस चाइना पाकिस्तान इंडिया रशिया, आज देखो क्या हुआ, रशिया इधर चला गया है। सो रशिया चाइना पाकिस्तान और यूएस इधर आ गया, यूएस इंडिया। तो यही वर्ल्ड ऑर्डर में एक फंडामेंटल चेंज आया है, और इसी कॉन्टेक्स्ट में हम लोग ये रिलेशनशिप को समझना चाहेंगे। एस्पेक्ट्स ऑफ रिलेशंस कुछ फैक्ट्स हैं। अगर मैं एस्पेक्ट्स ऑफ रिलेशन बात करूं तो इंडिया का $3 trillion इकॉनमी है, चाइना का $17 trillion इकॉनमी है, हमारा ट्रेड लगभग $100 billion से ज्यादा होता है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि इंडिया इज $50 ऑफ ट्रेड डेफिसिट, एंड इंडिया दैट्स वाई इट्स ट्राइंग टू डीकपल इटसेल्फ फ्रॉम चाइना, बिकम आत्मनिर्भर, एंड नॉट ओनली इंडिया बट मेनी अदर कंट्रीज विच हैज बीन एक्सपोज टू सप्लाई चेन शॉक्स ड्यूरिंग द पैंडेमिक इज गोइंग फॉर सप्लाई चेन डाइवर्सिफिकेशन विच हैज लेड टू इमर्जेंस ऑफ इनिशिएटिव्स लाइक SCRI, सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव, किस तरीके से सप्लाई चेन को हम लोग मजबूत बना सके, और इसमें इंडिया जापान ऑस्ट्रेलिया एक साथ आए हैं। देन आपको पता है कि चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी भी बहुत सारे कंट्रीज अडॉप्ट कर रहे हैं to diversify its base. So, अब चाइना का जो एक गोल्डन पीरियड था इकॉनमी का बॉस, वो खत्म हो रहा है, बिकॉज नाउ द कंट्री हैज ट्राइड टू अंडरस्टैंड दैट बॉस, दिस कंट्री इज नॉट ओनली फोकसिंग ऑन जियो इकोनॉमिक्स बट नाउ दिस कंट्री इज कंप्लीटली फोकसिंग ऑन जियो पॉलिटिक्स। सो नाउ द बिजनेस पीपल, द इन्वेस्टर्स आर बिकमिंग इंक्रीजिंगली स्केप्टिकल अबाउट द स्टेबिलिटी इन चाइना, एंड दैट्स वाई चाइना से सब लोग बाहर निकल के अपने जो बेस उसको डाइवर्सिफाई करना चाह रहे हैं, और उसमें इंडिया हैज इमर्ज्ड एज अ द बेस्ट प्लेस टू इन्वेस्ट इन। तो ये जो चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी है, सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव है, जो अभी पूरा यूएस और वेस्ट कंट्रीज का जो सप्लाई चेन चाइना के साथ लिंक्ड है, नाउ दे आर ट्राइंग टू गो फॉर डाइवर्सिफिकेशन एंड बिल्ड सम पैरेलल सप्लाई चेन्स विद कंट्रीज, लाइक माइंडेड कंट्रीज, इन विच इंडिया इज द बेस्ट ऑप्शन फॉर देम। लेकिन इनके बावजूद जो हमारा ट्रेड है वो आपको काफी तेज रेट से बढ़ रहा है, ठीक है? देन फाइनली क्लाइमेट चेंज, क्लाइमेट चेंज में अगेन इंडिया चाइना, यहां पे एक क्लाइमेट चेंज एक ऐसा एरिया है जहां पे इंडिया चाइना काफी कोऑपरेट करता है, क्लाइमेट फाइनेंस हो गया, क्लाइमेट अडेप्टेशन हो गया, पेरिस एग्रीमेंट हो गया, इन बिकॉज बोथ आर डेवलपिंग कंट्रीज। उस सेंस में देखो चाइना इज नॉट अ डेवलप्ड कंट्री, क्योंकि डेवलप्ड कंट्री का अगर आप पर कैपिटल इनकम देखोगे तो बहुत ज्यादा है, तो यूएस का अगर पर कैपिटल इनकम देखोगे इट्स 5 times दैट ऑफ चाइना। सो डेवलप्ड कंट्री तो वही है, बट चाइना का इकॉनमी बहुत बड़ा है, तो ओवरऑल उसका इकॉनमी बड़ा है बट पर कैपिटल इनकम अभी भी कम है।
सो चाइना उस कॉन्टेक्स्ट में अभी एक डेवलपिंग कंट्री है एज पर द डेफिनेशन विच हैज बीन गिवन बाय द वर्ल्ड बैंक. सो डेवलपिंग कंट्रीज को अभी भी ग्रो करना है, अभी भी ग्रो करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए कोल चाहिए ही चाहिए. इसलिए दोनों कंट्रीज कुछ हद तक कोलैबोरेट करते हैं क्लाइमेट चेंज के एस्पेक्ट्स के ऊपर. लेकिन चैलेंजेस क्या क्या है रिलेशनशिप में वो देखते हैं. तो चैलेंजेस सबसे पहला क्या है, चाइना का हेजेमोनिक एस्पिरेशंस, चाइनाज अटेम्प्ट टू बिल्ड अ यूनिपोलर एशिया, डिफरेंट इन परसेप्शन, हमारा कल्चरल गैप बहुत ज्यादा है. इंडिया यूएस का देखो कल्चर गैप काफी कम है, हम लोग भी बर्गर खाते, वो लोग भी बर्गर खाते, हम लोग भी इंग्लिश स्पीकिंग, वो भी इंग्लिश स्पीकिंग, बट जो चाइना इंडिया का कल्चरल गैप है बिकॉज ऑफ टूरिज्म ये सब काफी कम है हमारे बीच में, इसलिए वो परसेप्शन गैप है. थर्ड टेरिटोरियल डिस्प्यूट, एक्टिव बॉर्डर डिस्प्यूट है, एसिमेट्री इन पावर, दैट्स बिकम अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर इंडिया. इंडियाज बिड टू एनएसजी न्यूक्लियर सप्लाईज ग्रुप, जिसमें चाइना ने ब्लॉक कर दिया. जो पता है आपको रिसेंटली आप सुनोगे कि चाइना ने इंडिया को, इंडिया ने जो रिक्वेस्ट किया था कि उसको इस पर्टिकुलर टेररिस्ट को ऊपर सैंक्शंस लगाए जाना चाहिए अंडर द 1267 अलकायदा सैंक्शंस कमिटी, उसको भी चाइना ने वीटो करते रहता है एट द बिहेस्ट ऑफ पाकिस्तान. फाइनली 2020 में फर्स्ट डाउनस्ट्रीम डैम ऑन द लोअर रीचेस ऑफ ब्रह्मपुत्र रिवर, आपको पता है कि ब्रह्मपुत्र रिवर जो चाइना से ऑरिजिन करके इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में आती है, तो उसमें चाइना बहुत सारे डैम्स बना रहा है. तो पहले वो अपर रीचेस में बनाता था, अब वो लोअर रीचेस में बना रहा है. लोअर रीचेस मतलब इंडिया के जस्ट पास. इसी को क्रिस्टोफी जेफरी लॉर्ड कहते हैं वाटर बॉम्ब्स इन द हिमालयस, कि उस पर्टिकुलर डैम का पानी कभी भी रिलीज कर सकता है वॉर के समय और पूरा नॉर्थ ईस्ट को डिस्टर्ब कर सकता है. तो ये सब चाइना के रोग इंटेंशंस हैं, फॉल्स इंटेंशंस हैं, नेगेटिव इंटेंशंस हैं. बिकॉज चाइना के लिए सबसे बड़ा थ्रेट क्या है पता है आपको, चाइना के लिए इंडिया का इकॉनमी उतना बड़ा थ्रेट नहीं है, ठीक है, दैट्स ऑल्सो अ थ्रेट. But the biggest threat for China is that China does not want a successful democracy sitting right next to its border. Because अगर India एक successful democracy बन के आता है, India अपने democracy के complexity की वजह से भी grow करता है, तो China के लोग खुद बोलेंगे कि आप जो कह रहे हो इतने बड़े country के लिए democracy ये सब जरूरत नहीं है, तो इंडिया ने तो grow किया. तो हो सकता है वहां पर Tiananmen Square वाला अगेन protests आते रहे. इसलिए चाइना हमेशा इंडिया को ह्यूमिलिएट करना चाहता है, इंडिया को कंटेन करना चाहता है, बिकॉज इट्स नॉट अफ्रेड ऑफ इट्स इकॉनमी एज सच, इट्स अफ्रेड ऑफ द डेमोक्रेसी, द वैल्यूज लाइक सेक्युलरिज्म, ह्यूमन राइट्स, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी, चेक्स एंड बैलेंसेस, सेपरेशन ऑफ पावर. ये सब चीज से चाइना काफी ज्यादा डरता है इंडिया से, और चाइना इसलिए चाहता है कि लोगों के सामने बताए कि इंडिया इज अ फेल्ड डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी इज नॉट परफेक्ट फॉर कंट्रीज इन एशिया, राइट. So, ये आपके चैलेंजेस हैं कुछ रिलेशनशिप में. उसके बाद अगर हम लोग बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की बात करें, तो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव आपको पता है चाइना का और शी जिनपिंग का ग्रैंड प्रोजेक्ट है दुनिया के सामने. 2014 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया है और अब चाइना के कॉन्स्टिट्यूशन में भी इसको मेंशन किया गया है. और ये जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, इसके दो कॉम्पोनेंट्स हैं. एक है हमारे पास सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट, जो रोड के थ्रू कनेक्ट किया जाएगा, तो यहाँ पे रोड, रेलवेज, एयरपोर्ट्स वो सब बनाए जा रहे हैं. और सेकंड है आपके पास मैरीटाइम सिल्क रोड, जहां पे डिफरेंट डिफरेंट पोर्ट्स बनाए जा रहे हैं आपको. और इसके थ्रू चाइना इज ट्राइंग टू इंटीग्रेट द एंटायर यूरेशिया. और इसलिए देखो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का बेसिकली ऑब्जेक्टिव क्या है, टू ब्रेक द बॉटलनेक्स इन एशियन कनेक्टिविटी, कि एशिया में जो कनेक्टिविटी के चैलेंजेस को खत्म करके एक पूरा बड़ा मार्केट बनाओ. बिकॉज चाइना के पास इतना पैसा है कि वो ये कर सकता है. चाइना के पास इतने इंडस्ट्रीज हैं और का जो एक्सपोर्ट है, क्योंकि चाइना यू नो दैट इज अ हाईली एक्सपोर्ट डिपेंडेंट कंट्री, बहुत ज्यादा एक्सपोर्ट से पैसा कमाती है चाइना. तो इसलिए चाइना अपने एक्सपोर्ट के मार्केट बेसिस को बढ़ाना चाहती है. चाइना के पास ह्यूज डॉलर रिजर्व्स हैं, उस डॉलर रिजर्व के थ्रू वो इन्वेस्ट करती है. एंड देन देर आर मेनी अदर फॉल्स इंटेंशंस ऑफ चाइना बिहाइंड बीआरआई विच विल सी इन सम टाइम, ठीक है. सो रेफर टू एज न्यू सिल्क रोड टू ब्रेक द बॉटलनेक्स इन द एशियन कनेक्टिविटी. 2013 में शी जिनपिंग अनाउंस्ड BRI एंड नाउ इट हैज बीन मेंशन्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. इसके दो कॉम्पोनेंट्स हैं सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट एंड मैरीटाइम सिल्क रोड. नेक्स्ट वास्ट नेटवर्क ऑफ रेलवेज, एनर्जी पाइपलाइंस, हाईवे, स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स इसके अंदर बनाए जा रहे हैं. मोर देन 120 कंट्रीज हैव नाउ साइंड एंड जॉइन द BRI. सो अगर आपको दुनिया में लीडर बनना है, जब US को लीडर बनना था तो US ने ब्रेटन वुड्स इंस्टीट्यूशन लाया. You need institutions to show your power. और चाइना भी यही कर रहा है, बैंक्स बना रहा है, नेशनल डेवलपमेंट बैंक ब्रिक्स कंट्री के साथ मिलकर, BRI जैसे बड़े प्रोजेक्ट्स ला रहा है, डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स, RCEP को ज्वाइन किया. तो
तो ये सब चाइना क्या करना चाह रहा है, इंस्टीट्यूशंस बिल्ड करना चाह रहा है। उस इंस्टीट्यूशंस की वजह से चाइना हेजमनी को ब्रेक करना चाह रहा है वेस्ट का। और बीआरआई इज दैट ग्रेटेस्ट प्रोजेक्ट, द ग्रेटेस्ट ड्रीम ऑफ शी जिनपिंग, बिकॉज चाइना नोज कि अगर बीआरआई सक्सेस करता है तो उससे चाइना का ग्लोबल इंफ्लुएंस काफी बढ़ जाएगा। सो दैट इज अ लीडरशिप मोमेंट और द सो कॉल्ड लीडरशिप मोमेंट फॉर शी जिनपिंग। ये दो कॉम्पोनेंट्स है, दैट्स समथिंग फाइन। व्हाट आर द चैलेंजेस टू द वर्ल्ड? अब ये बीआरआई प्रोजेक्ट की वजह से चैलेंजेस क्या है दुनिया के सामने? सबसे बड़ा चैलेंज है डेब्ट ट्रैप। आपको पता है अभी श्रीलंका का बेस्ट एग्जांपल है, श्रीलंका का 20% डेब्ट चाइना से है और चाइना ने किस तरीके से जबरदस्ती डेब्ट दिया है श्रीलंका को, जरूरत भी नहीं है, आपको घर नहीं खरीदना बट आपको बोल रहा है कि भाई 0.001% पे ले लो। बट भाई कभी ना कभी तो चुकाना पड़ेगा, यू हैव टू रीपे इट बैक एंड यू कैन ओनली रीपे इट बैक व्हेन यू आर गेटिंग सम इनकम, बिकॉज फ्रॉम दैट ओनली यू कैन पे। बट द प्रोजेक्ट्स आर बींग बिल्ड बाय द चाइनीज मनी एंड चाइनीज पीपल नो दैट और चाइनीज कंपनी नो दैट दिस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट इज नॉट इकोनॉमिकली वायबल। सो द कंट्री इन विच दिस प्रोजेक्ट्स आर बींग कंस्ट्रक्टेड, दे आर नॉट एबल टू रीपे बैक द लोन एंड बिकॉज ऑफ दैट चाइना फोर्सफुली एक्वायर्स दैट एरिया। हम्मन टोटा पोर्ट श्रीलंका में, श्रीलंका ने चुका नहीं पाया चाइना का लोन तो चाइना ने क्या किया, 99 ईयर के लीज पे ले लिया। तो ये सबसे बड़ा डेब्ट ट्रैप में फंसाया जा रहा है। आपको डेब्ट नहीं चाहिए, आपको डेब्ट चाहिए भी तो वो अच्छे जगह चाहिए, बट चाइना क्या करना चाह रहा है, वो आपको डेब्ट वहां पे दे रहा है जहां पे चाइना के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वो जियो स्ट्रैटेजिक पोजिशन पे, चोक पॉइंट्स पे, इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल एरियाज में आपको लोन दे रहा है और वो चाहता है कि आप चुका ना पाओ, बिकॉज उसी से फिर चाइना को क्या मिल जाएगा मौका कि ठीक है आप लोन नहीं चुका पा रहे तो ये एरिया आप मुझे लीज पे दे दो। तो हम्मन टोटा एक बहुत इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल पॉइंट है, राइट मिडिल ऑफ द इंडियन ओशियन, नियर टू इंडिया। तो इसी को कहते हैं डेप्ट ट्रैप, इसी को डेप्ट ट्रैप डिप्लोमेसी भी कहते हैं, ठीक है। तो चाइनाज डेप्ट ट्रैप डिप्लोमेसी रिस्पॉन्सिबल फॉर इकोनॉमिक कैलामिटी इन श्रीलंका। ओपेक बिडिंग प्रोसेस, जो बीआरआई प्रोजेक्ट के अंदर बिडिंग है वो कंप्लीटली ओपेक है और बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्ट में चाइनीज फर्म्स का रिक्वायरमेंट मैंडेटरी है। कॉन्ट्रैक्टर्स हैव इन्फ्लेटेड क्लॉज लीडिंग टू कैंसिल प्रोजेक्ट। तो कॉन्ट्रैक्टर जो चाइना से आते हैं, लेबरर्स भी चाइना से आते हैं, ऐसा नहीं कि चाइना इन्वेस्ट करता है तो लोकल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज करता है, चाइना अपने खुद लेबर लेके जाता है, अपने खुद कॉन्ट्रैक्टर्स लेके जाता है। इसी को कहते हैं नियो कोलोनियलिज्म इन विच चाइना इज इंगेज्ड, और ये अफ्रीकन कंट्रीज में तो खूब कर रहा है और दुनिया में हर जगह कर रहा है। पॉलिटिकल बैकलैश हो रहे हैं डोमेस्टिक कंट्रीज में, अभी देख लो लेटेस्टली मालदीव्स में हुआ, बिकॉज चाइना इस तरीके से उस कंट्री को फंसा देता है। सो पॉलिटिकल रिटेलिएशन हो रहे हैं, एंड सी आई एम नॉट एग्जैजरेटिंग इट, दिस इज हैपनिंग एंड वाई दिस इज हैपनिंग, बिकॉज चाइना इज अ क्लोज सोसाइटी। अगर वो ओपन सोसाइटी होता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। सी ओपन सोसाइटी इज वॉट, अ सोसाइटी विच इज ओपन, द इंफॉर्मेशन कैन बी एक्सचेंज बिटवीन द इनसाइड एंड द आउटसाइड वर्ल्ड, द लीडर्स चेंज, देयर इज अ आइडिया टू टेल वॉट यू वॉन्ट टू प्रूव द लीडर्स रॉन्ग। सो वेन यू हैव अ ओपन सोसाइटी यू माइट हैव सम प्रॉब्लम, बट इन द लॉन्ग टर्म दैट विल नॉट बी अ ग्रेट प्रॉब्लम, बिकॉज हिटलर जर्मनी अंडर हिटलर क्लोज सोसाइटी, मसूलिनी इटली क्लोज सोसाइटी, नॉर्थ कोरिया किम जोंग उन क्लोज सोसाइटी, माड्यूरो वेनेजुएला क्लोज सोसाइटी। सो एनी क्लोज सोसाइटी इज प्रोन टू मिस अब्यूज देयर पावर, बिकॉज एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली। सो दैट इज द प्रॉब्लम विद चाइना, कि इट्स अ क्लोज सोसाइटी। सो इंडिया डज नॉट हैव प्रॉब्लम, यू ग्रो, यू बिकम अ 20-30-50 trillion dollar इकॉनमी, बट यू आर अ क्लोज सोसाइटी एंड क्लोज सोसाइटी के साथ प्रॉब्लम है। यू नो, अगर आप फेक करते हो चीजों को, अगर आप सब कुछ अपने मन के अंदर रखते हो, सो दैट्स अ वेरी बिग प्रॉब्लम। एंड व्हेन यू मीट अ पीपल हु आर एबल टू एक्सप्रेस देमसेल्फ, हु इज रेडी टू बीइंग प्रूवन रॉन्ग, हु इज रेडी टू एक्सचेंज देयर व्यूज, हु इज रेडी टू लर्न फ्रॉम यू, सो दैट पर्सन ऑलवेज ग्रोज एंड दैट पर्सन डज नॉट हैव एनी काइंड ऑफ मैलिशियस इंटेंशंस। बट दैट इज नॉट द केस विद चाइना, बिकॉज चाइना इन इट्स फाउंडेशन इज अ क्लोज सोसाइटी and closed societies are always prone to misuse their power, and that's what China is being engaged in. So sometimes you might think ye pura west ka conspiracy hai, exaggerate karna China ke threat ko, but that's happening. Now what are the challenges to India because of BRI? India ke liye kya kya challenges hai? BRI is a plan to dominate Asia. Humne baat kiya ki US ka sabse, China ka sabse bada objective, immediate objective kya hai, कि वर्ल्ड में हेजेमनी तो आएगा आएगा, पहले यूनिपोलर एशिया चाहिए मुझे, इस पूरे एशिया रीजन में हमें हेजेमनी चाहिए, और एशिया हेजेमनी के लिए सबसे बड़ा ऑब्स्टिकल कौन है? इंडिया।
बिकॉज इट्स ओनली द इंडिया विच कैन चैलेंज चाइना. यूएस तो बहुत दूर है, तो इंडिया के पास ये कैपेबिलिटी है कि डायरेक्टली वो चाइना के इन्फ्लुएंस को इस एरिया में कम करे. इसीलिए चाइना ऑलवेज ट्राइंग्स टू डीमोटिवेट इंडिया. पार्ट ऑफ सीपेक प्रोजेक्ट चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर जो आपके पास गिलगित बल्तिस्तान से जाता है, एंड दैट्स अ कंप्लीट वायलेशन ऑफ सॉवरिटी ऑफ इंडिया बिकॉज दैट्स समथिंग विच इज पासिंग थ्रू द इंडियन रीजन एंड दे हैड नॉट आस्क्ड विद इंडियन अथॉरिटीज ऑल्सो. हैम्पर इंडियाज लार्जर इंटरेस्ट इन साउथ एशियन रीजन. साउथ एशिया हैज ऑलवेज बीन इंडियाज रीजन ऑफ इन्फ्लुएंस. इंडिया हैज बीन द नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इन द साउथ एशिया एंड द इंडियन ओशियन रीजन. और वहीं पे अब घर के अंदर घुस के चाइना इज ट्राइंग टू चैलेंज एंड डीमोटिवेट अगेन इंडिया by projects like China Myanmar economic corridor, Nepal China trans himalayan multi dimensional connectivity network, and finally the string of pearl strategy in IOR. to ek to south asia jo ki india ka generally ek influence wala area hai wahan pe khatam kar do india ka role. indian ocean region jahan pe again india ek net security provider raha hai wahan pe bhi india ko kis tarike se contain karo. and see this is the string of pearl strategy. इस तरीके से वो इंडिया के ऊपर एक पर्ल एक माला पहना दिया है कि आप इसके बाहर निकल ही ना सको, आपको यहीं कंटेन कर लेंगे हम. तो यहां देखो हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, मालदीव में बहुत ज्यादा पोर्ट्स हैं, पाकिस्तान में ग्वादर पोर्ट, क्याक्प्यू पोर्ट म्यांमार में. तो इसके थ्रू इट इज ट्राइंग टू यू नो कंप्लीटली कंटेन इंडिया कि भाई साहब आप यहीं रुक जाएं, आप यहीं पर जूझते मरते रहें, आप इसके बाहर ना निकलें, वही आपके लिए अच्छा है. This is what China is trying to do. ठीक है. So Myanmar से Yangon port, Kyakpyu port is also one there. Pakistan Gwadar port, Hambantota port in Sri Lanka. Unsustainable debt burdens to seize control of the regional choke points. तो choke points क्या होते हैं? Choke points are those points which, if choked, they can disrupt the global supply of goods and commodities, commodities and services. For example, this is a choke point, Suez Canal. Malacca Strait is a choke point. स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज इज अ चोक पॉइंट. ठीक है, तो ये सारे हमारे चोक पॉइंट्स हैं आपके. तो इन चोक पॉइंट्स, ये देखो एक तरीके से क्या है आपका राइट सेंटर ऑफ द इंडियन ओशियन है और यहां पे आपने अनसस्टेनेबल डेट दिया, जरूरत भी नहीं था, ले लो मत चुकाओ, लीज पे दे दो. इसी तरीके से अब देखो जिबूती में चाइना ने पोर्ट बनाया है, पहला पोर्ट चाइना का ओवर अ डिफरेंट कंट्री, जिबूती में, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में. और वहां पे व्हाट इज ट्राइंग टू, इट्स ट्राइंग टू गेट कंट्रोल ऑफ द दिस पर्टिकुलर एरिया, हॉर्मुज वाला स्ट्रेट. तो इसी को कहते हैं कि जो ये चाइना का बहुत दूर का मिशन है, इन सारे चोक पॉइंट्स के पास अपना इन्फ्लुएंस बनाओ, अनसस्टेनेबल डेप्थ दो और फिर उसको ले लो. बिकॉज यूएस का जो मिलिट्री इन्फ्लुएंस दुनिया में वो बहुत ज्यादा फैला हुआ है, चाइना को वहां पहुंचने में कई साल लग जाएंगे, लेकिन चाइना अभी बहुत ज्यादा एग्रेसिवली उस चीज को पुश कर रहा है. What India can do, India कैसे कर सकता है Belt and Road Initiative से compete? India के खुद अपने बहुत अच्छे अच्छे projects हैं. International North South Transport Corridor, ये देखो जो कि हम लोग BRI के against बनाना चाह रहे हैं. India Iran में पता है आपको चाबहार port है, उसके बाद यहां से किस तरीके से connect करो इसको, and then from here come back to here. So इसी को कहते हैं हम लोग International North South Transport Corridor. तो 2015 से ये proposed है, but इसको again India का पता है problem क्या है. India talks more but delivers less. And that's what the problem with India's diplomacy is. That we go to different countries, promise them all that things, but when it comes to delivery of those projects, we completely lag in that. Aur yahi pe that's why many countries support or trust China, because China has a very robust delivery mechanisms unlike India. To India ka ek bahut bada problem hai ki India ke isliye jitne bhi ye sab projects hain, grand projects hain, wo atak jate hain kisi na kisi ki wajah se. Hamara Chabahar port bhi dekho, aur Iran mein jo hum road bana ke Afghanistan jana chahte the wo bhi ab. To bahut sare projects aise jo India le to leta hai but usko kar nahi pata hai. Theek hai. Asia Africa growth corridor, jahan pe India Japan both collaborate kar rahe hain ki kis tarike se joint projects ko hum log Africa mein kiya jaye. Sagar initiative jo India ne laya, security and growth of all in the region. तो इंडियन ओशियन रीजन का हमारा पूरा पॉलिसी डॉक्यूमेंट है सागर, इसके पांच प्रिंसिपल्स आप जाके पढ़ सकते हो. देन यूएस एंड वेस्ट ने लाया बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड इनिशिएटिव, किस तरीके से पैंडेमिक के बाद वी कैन इमर्ज एज अ बेटर वर्ल्ड. तो उसमें भी इंडिया इन प्लेटफॉर्म्स को यूज कर सकता है टू कंटेन चाइना. देन फाइनली यू हैव द यूरोप यूनियन का जो हमारे पास प्रोजेक्ट आया है अभी, ईयूज पार्टनरशिप फॉर ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट, जहां पे लगभग $700 बिलियन का इन्वेस्टमेंट ईयू करेंगे डेवलपिंग कंट्रीज में.
तो इन सारे वेस्ट के जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स हैं उसको इंडिया यूज कर सकता है, बिकॉज यू नो इंडिया इज दैट ब्रिज बिटवीन द डेवलप्ड कंट्री एंड द डेवलपिंग वर्ल्ड, है ना, वो हम लोग एक ब्रिज है डेवलप्ड दुनिया और डेवलपिंग दुनिया के बीच में। तो किस तरीके से इंडिया अपने सॉफ्ट पावर को लेवरेज करते हुए डेवलप्ड कंट्रीज के जो ये फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स हैं उसकी मदद से और अपना लेबर इन्फ्लुएंस इस एरिया में यूज करके चाइना के बीआरआई के प्रोजेक्ट से जो इन्फ्लुएंस बढ़ रहा है उसको काउंटर कर सकता है। सो दीज आर सम ऑफ द सॉल्यूशंस व्हिच इंडिया कैन डू टू स्टॉप द इन्फ्लुएंस ऑफ द बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। अब बॉर्डर डिस्प्यूट की बात करते हैं, एक और पहलू है इंडिया चाइना रिलेशंस का, बॉर्डर डिस्प्यूट। तो ये बॉर्डर डिस्प्यूट में बारे में बात करते हैं, तो बॉर्डर डिस्प्यूट सबसे पहले देखो इंडिया चाइना का है कहां। जो ईस्टर्न सेक्टर है, जो ईस्टर्न सेक्टर है हमारे, ये वाले सेक्टर, वहां पे मैकमोहन लाइन में डिस्प्यूट है। बिकॉज मैकमोहन लाइन में देखो क्या है कि जो चाइना है वो तिब्बत को तो अपना मान ही चुका है, और ये कहता है कि जो नेपाल है, भूटान है, अरुणाचल प्रदेश है, ये सब साउथ तिब्बत है। देखो चाइना लेबल्स दिस एरिया एज साउथ तिब्बत, अरुणाचल प्रदेश को साउथ तिब्बत कहता है। तो ईस्टर्न सेक्टर में जो डिस्प्यूट का लाइन है दैट इज द मैकमोहन लाइन, ठीक है। अब आते हैं इधर वाले बॉर्डर में, तो ये देखो हमारा बॉर्डर जो इधर वाला एरिया, देखो ये पूरा मैप है आपका, ठीक है, दिस इज द मैप विच वी हैव राइट, दिस इज द मैप वी हैव। तो यहां पे देखो ये लाइन ऑफ कंट्रोल है आपका और ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है आपका, ये सियाचिन ग्लेशियर है यहां पे, और ये देखो अक्साई चिन जो कि इंडिया ने 1962 वॉर में खो दिया चाइना को, ठीक है। ये पूरा देखो आपका अक्साई चिन वाला एरिया है, ये आपका लद्दाख है, ये आपका जम्मू एंड कश्मीर है, ये वाला रीजन आपका आजाद कश्मीर है जिसको हम लोग पीओके कहते हैं, और ये वाला हमारा गिलगित है, गिलगित बल्तिस्तान रीजन है ये। तो ये देखो कितना कॉम्प्लेक्स मैप है ये, तो ये गिलगित बल्तिस्तान, ये आजाद कश्मीर, ये जम्मू एंड कश्मीर इंडिया का पार्ट, लद्दाख जो अभी इंडिया का पार्ट है, सियाचिन ग्लेशियर जो कि अगेन एक तरीके से इंडिया का पार्ट है बट स्टिल इट्स डिस्प्यूटेड, और अक्साई चिन तो हमने ऑलरेडी चाइना को खो चुका है। तो यहां पे बहुत ज्यादा डिस्प्यूट्स है आपको, यहीं पर अभी तो लद्दाख में जो स्टैंड ऑफ हुआ जो 20 सोल्जर्स मारे गए गलवान में, सॉरी, तो वो सब सब आपको यहीं पे आता है, यहीं पे बहुत मुश्किल है आपको पेट्रोलिंग करना, कभी ये यहां से यहां घुस जाते हैं, कभी ये यहां से यहां घुस जाते हैं, ठीक है। सो दिस इज द प्रॉब्लम विच वी आर फेसिंग इन दिस पर्टिकुलर, ठीक है। तो वेस्टर्न सेक्टर में क्या है हमारे पास प्रॉब्लम, कि इंडिया जो है वो जॉनसन लाइन को यूज करता है, ये देखो इंडिया जो है वो आपका ये वाला लाइन यूज करता है, जॉनसन लाइन। सो इंडिया यूजेस दिस जॉनसन लाइन, तो जॉनसन लाइन यूज करने की वजह से पूरा अक्साई चिन हमारा हो गया, लेकिन चाइना कौन सा लाइन यूज करता है, मैकडॉनल्ड लाइन, और मैकडॉनल्ड लाइन कौन सा है, ये वाला। तो मैकडॉनल्ड लाइन यूज करने से पूरा जो अक्साई चिन वाला एरिया ये किसके पास चला गया, चाइना के पास, ठीक है। तो ईस्टर्न सेक्टर में वी हैव अ डिस्प्यूट ऑन मैकमोहन लाइन, वेस्टर्न सेक्टर में वी आर हैविंग डिस्प्यूट जहां पे इंडिया का क्या कहना है कि हमारा लाइन कौन सा है, जॉनसन लाइन, और चाइना का क्या कहना है कि उनका कौन सा है, मैकडॉनल्ड लाइन। तो ये डिस्प्यूट वेस्टर्न और ईस्टर्न सेक्टर का, बीच में भी कुछ डिस्प्यूट्स हैं, डोकलाम वोकलाम, तो वो सब ज्यादा बड़े डिस्प्यूट्स नहीं है एज कंपेयर टू दिस वेस्टर्न वाला एरिया में डिस्प्यूट। तो यहां भी देखो सिक्किम विक्किम में डोकलाम वोकलाम में कुछ कुछ डिस्प्यूट्स होते रहते हैं, बट दैट्स नॉट। अब ये डिस्प्यूट्स का रीजन क्या, ये देखो ये माओ ज़ेडोंग का जो हमारे पास पाम और पांच फिंगर्स वाला कॉन्सेप्ट है, तो ये पाम हो गया तिब्बत, पाम क्या हो गया, तिब्बत हमारा, और पांच फिंगर्स कौन कौन से हो गए हमारे, एक हो गया अरुणाचल, एक हो गया अरुणाचल, एक हो गया भूटान दूसरा फिंगर, तीसरा सिक्किम, चौथा फिंगर नेपाल, और पांचवा फिंगर लद्दाख। यही था माओ ज़ेडोंग का पॉलिसी, फाइव फिंगर्स ऑफ द तिब्बतन पाम, तिब्बत पाम है उसके पांच उंगली है, और ये पांचों उंगली को लेना है, और पाम को तो ले ही लिया 1950 में, बस पांच फिंगर्स बच गए हैं, ये भी उसको लेना है, उसमें भी अक्साई चिन कुछ ले ही लिया। सेकेंड, क्यों चाइना इंडिया के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व नहीं करता है। अब देखो होता क्या है कि चाइना और इंडिया ने बांग्लादेश के साथ बॉर्डर रिजॉल्व किया, बट चाइना इंडिया के बीच में क्यों नहीं हो पाता है, ये चाइना करना नहीं चाहता है। इंडिया ने तो बहुत बार हाथ खड़ा किया कि आओ ना खत्म करते हैं बॉर्डर डिस्प्यूट को, क्यों फालतू का लड़ रहे हैं, लेट अस रिजॉल्व दिस, बट चाइना नेवर वॉन्ट्स दिस टू हैपन, बिकॉज चाइना नोज कि अगर बॉर्डर डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर लिया जाए तब उसको दो चीज लगता है, पहला कि इंडिया फिर तिब्बत का मुद्दा ज्यादा अच्छे से उठाएगा। देखो अभी क्या है कि मान लो इफ दिस इज इंडिया, इफ दिस इज चाइना, और ये हमारा मान लो बॉर्डर है अभी, ठीक है, अभी मान लो बॉर्डर डिस्प्यूट है,
तब तो क्या करता, कभी कभार चाइना यहां पे घुस जाएगा और बोलेगा ये तो मेरा ही एरिया था, बॉर्डर डिस्प्यूट है, कुछ एरिया छीन लेगा। लेकिन मान लो अगर हम लोग बॉर्डर डिस्प्यूट को रिजॉल्व कर लेते हैं, अब मैं कहता हूं कि ये जो है ये इंडिया का बॉर्डर है और ये जो है ये चाइना का बॉर्डर है और ये नो मैंस लैंड है, मतलब बाउंड्री डिस्प्यूट रिजॉल्व। तो अब क्या चाइना के पास कोई मुद्दा है इंडिया को प्रोवोक करने के पास बॉर्डर पे? नहीं, क्योंकि अब तो एग्जैक्टली सेटल हो चुका है बाउंड्री, तब तो चाइना के पास कोई बहाना नहीं है अब इंडिया के एरिया में घुस के उसको डीमोटिवेट करना, उसको ह्यूमिलिएट करना। इसीलिए चाइना ये रिजॉल्व ही नहीं करता है, बिकॉज उसको पता है कि जब भी इंडिया थोड़ा सा यू नो इकोनॉमिकली ग्रो करेगा, इंडिया का इन्फ्लुएंस बढ़ेगा, तो हम क्या करेंगे पता है, थोड़ा सा उनके एरिया में चल जाएंगे, इतना एरिया को छीन लेंगे, इंडिया ह्यूमिलिएट हो गया, इंडिया डीमोटिवेट हो गया, बात खत्म, जिसको सलामी स्लाइसिंग स्ट्रैटेजी भी कहते हैं। सो दैट्स वाई चाइना हैज नेवर एनी इंटेंशन टू रिजॉल्व द बॉर्डर्स विद इंडिया, बिकॉज चाइना नोज दैट इफ दे रिजॉल्व दिस बॉर्डर देन दे विल नॉट हैव एनी मुद्दा, दे विल नॉट हैव एनी एजेंडा, दे विल नॉट हैव एनी बहाना टू प्रोवोक इंडिया अननेसेसरली वेन एवर दे आर फियरफुल ऑफ इंडियाज इकोनॉमिक ग्रोथ, राइजिंग ग्लोबल इन्फ्लुएंस। और सेकेंड, चाइना को यह लगता है कि अगर इंडिया के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट रिजॉल्व कर ले तो इंडिया विल अगेन ट्राई टू प्ले द तिब्बतन कार्ड, तिब्बत का मुद्दा उठाएगा। अभी इंडिया क्या है, तुमको देखो कि इंडिया काफी डरता है, अभी भी बैकफुट पे है। तिब्बत और ताइवान में हम लोग चाइना को कभी क्रिटिसाइज नहीं करते हैं, हमारा पॉलिसी देखेंगे तो तिब्बत का मुद्दा कभी नहीं उठता है। अभी देखो जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था इंडिया में, हमारा सेमिनार, उसमें दलाई लामा को नहीं इन्विटेशन दिया गया। तो इंडिया अभी भी थोड़ा सेफ खेलता है। तो चाइना को लगता है कि अगर बॉर्डर डिस्प्यूट रिजॉल्व कर लेंगे तब तो इंडिया डरेगा ही नहीं, फिर तो तिब्बत का मुद्दा उठाएगा। इसीलिए चाइना नेवर वांट्स दिस पर्टिकुलर थिंग टू सेटल डाउन। साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, ये साइकोलॉजिकल वॉर है जो सुनजू, जो चाइनीज स्कॉलर थे, उन्होंने बहुत पहले किया था। दिस इज अ साइकोलॉजिकल वॉरफेयर, माइंडसेट इंपैक्ट करो, डीमोटिवेट करो, उसके दिमाग से डर रहना चाहिए। तो साइकोलॉजिकल वॉरफेयर टू बर्स्ट द इंडियन बबल एंड एब्रोगेशन ऑफ आर्टिकल 370 वन अगेन रीजन, बिकॉज चाइना का बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट वहां पे चाइनीज पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर से, तो कल कुछ यहां पे होता है तो चाइना को बहुत ज्यादा इंपैक्ट भी हो सकता है। तो ये कुछ मुख्य कारण है बॉर्डर डिस्प्यूट्स के। लेकिन क्या यही रीजंस गलवान की हैं, या क्या इससे और भी कुछ अलग रीजंस थे जिसकी वजह से गलवान जैसा बड़ा इंसिडेंट होता है, वो अब हम लोग देखते हैं। तो दीज आर द जनरल पॉइंट्स व्हाई देयर इज अ बॉर्डर डिस्प्यूट बिटवीन इंडिया एंड चाइना। नाउ विल ट्राई टू अंडरस्टैंड व्हाट आर द स्पेशल पॉइंट्स व्हिच हैज बीन देयर बिकॉज व्हाई द गलवान इंसिडेंट हैपेंड। अब उसको हम लोग समझते हैं यहां पर, व्हाई गलवान। तो गलवान होना अगेन एक टिपिंग पॉइंट है इंडिया चाइना के रिलेशन में। The relationship has come to its lowest level now. Second, adventurism in the name of ultra-nationalism to shore up the legitimacy. Again, a very important point. अब देखो, जो China है वहां democracy तो है नहीं, and no leader and no political party can survive for an indefinite period without gaining the legitimacy of the people, because otherwise the people would start to protest. इसलिए चाइना को हमेशा और चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी को हमेशा, और जो चाइना के जनरल सेक्रेटरी है कम्युनिस्ट पार्टी का, शी जिनपिंग या कोई भी लीडर हो, उनको हमेशा लेजिटिमेसी बना के रखना पड़ता है। तो अभी तक जो चाइना कम्युनिस्ट पार्टी लेजिटिमेसी बना के रखा था, इट वॉज बिकॉज ऑफ इट्स स्पेक्टेक्युलर इकोनॉमिक ग्रोथ, लिफ्टिंग पीपल आउट ऑफ पॉवर्टी, प्रोवाइडिंग एजुकेशन, एक्सपोर्ट की वजह से एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना। बट अब वो गोल्डन समय ऑफ चाइनाज इकॉनमी हैज कम टू अ एंड और कम टू अ स्लो डाउन, एंड चाइना नोज कि अब उतना इकोनॉमिक गुडविल नहीं होगा, चाइना का कैपेसिटी नहीं होगा इतना, एंड दैट्स व्हाई नाउ चाइना इज ट्राइंग टू फोकस मोर टुवर्ड्स नेशनलिस्टिक आइडियाज। तो चाइना ने कहा था ना, जब 100th सेनेटरी सेलिब्रेशन था चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी का लास्ट टू लास्ट ईयर 2021 में, तो चाइना ने क्या कहा था शी जिनपिंग में, इफ एनी वन विल ट्राई टू डेयर टू अटैक चाइना और ह्यूमिलिएट चाइना, देन वी विल क्रैक देयर हेड एंड स्पिल देयर ब्लड ऑन द ग्रेट वॉल ऑफ स्टील built by the Chinese flesh and blood. So इसे इसको कहते हैं nationalistic card, because अब पता है कि अब कितना employment देंगे। चाइना का तो खुद total fertility rate कम हो रहा है, बहुत problem है चाइना के अंदर से, labor force participation women का कम हो गया, skewed sex ratio हो गया है, exports काफी slow down पे हो गया है, zero covid policy की वजह से उसकी economy काफी ज्यादा impact की है। So that's why now they're trying to play this ultra nationalistic card to boost up its legitimacy. मिलिट्री पावर टू ऑल्टर स्टेटस को सलामी स्लाइसिंग स्ट्रैटेजी, सलामी पीस स्ट्रैटेजी भी कहते हैं, कि चाइना एक तरीके से मैसेज बताना चाहता है कि ठीक है हमें तो पूरा लद्दाख चाहिए,
हम एक बार में नहीं ले सकते हैं, बट हमारे पास इतना मिलिट्री कैपेबिलिटी कि हम उसको टुकड़े टुकड़े में लेते रहेंगे। इसको कहते हैं सलामी स्लाइसिंग स्ट्रैटेजी। यूएस और ये एक और गलवान के समय, बिकॉज इंडिया यूएस का रिलेशन काफी बढ़ रहा था, आपको पता 2017 में क्वाड भी ऑपरेशनलाइज हो चुका था, क्वाड भी फॉरेन मिनिस्टर लेवल पे अपग्रेड हो चुका था, अब तो फाइनली समिट लेवल पे हो चुका है, बट क्वाड में काफी ज्यादा मोमेंटम बढ़ रहा था। 2017 जब डोकलाम हुआ तो इंडिया स्टार्टेड टू पाइवट मोर टुवर्ड्स वेस्ट, और उसमें सबसे बड़ा डेवलपमेंट था रिवाइटलाइजेशन ऑफ क्वाड। तो इस तरीके से इस गलवान इंसिडेंट की वजह से इंडिया को एक मैसेज देना था कि यूएस के साथ जितना भी दोस्ती कर लो आपको बचा नहीं पाएगा, और यूएस के लिए मैसेज था कि आप ये मत दुनिया को बताओ कि आप जिस कंट्री को सपोर्ट कर दोगे तो आप उसको बचा लोगे, नहीं, आपके दोस्त को भी हम घुस के अटैक कर सकते हैं। तो ये एक तरीके से मैसेज गेम था बोथ टू इंडिया एंड बोथ टू द यूएस। फाइनली इट सिग्नल्स द एंड ऑफ बीजिंग्स पीसफुल राइज। जो बीजिंग्स का पीसफुल राइज था, दैट वाज द फाउंडेशनल प्रिंसिपल ऑफ डेंग ज़ियाओपिंग, कीपिंग द प्रोफाइल लो एंड बाइंडिंग योर टाइम, हाइड योर स्ट्रेंथ। Now China's think the time has come. There is no point in hiding the strength. It thinks that its time has come and it has the capacity to alter the status quo unilaterally. And that's what the five broad basic most important reason why Galwan happened. तो ये तो reason है ही disputes के, लेकिन Galwan होना that was a completely different game of picture because ये एक बड़ा incident था, जहाँ पे इतने साल बाद पहली बार लद्दाख में Indian soldiers मरे थे। So that's why it was a very much tipping point in the history. अब एक और छोटा सा एस्पेक्ट है, आपको ताइवान का मुद्दा हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं। तो ताइवान देखो, यहां पे हमने बात किया था कि चाइना में जब कॉलोनिज्म खत्म हो गया, जिसको चाइना कहता है सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन। सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन का मतलब कि चाइना को जो 100 साल कॉलोनाइज किया गया था 1839 से लेकर 1939 तक, 1939 में कॉलोनिज्म खत्म हो चुका था, सब लोग जा चुके थे, इसके बाद से लेकर 1949 तक चाइना में सिविल वॉर हो गया। चाइना में सिविल वॉर के बीच में दो पार्टीज थे, एक थी केएमटी पार्टी और एक थी चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, इसको रिप्रेजेंट करते थे माओ ज़ेडोंग और इसको चियांग काई शेक। इन दोनों के बीच में लड़ाई हो गया, सीसीपी जीत गया ये वॉर, इसको रशिया भी सपोर्ट कर रहा था, इसको यूएस भी सपोर्ट कर रहा था, केएमटी को इसको रशिया सपोर्ट कर रहा था। सीसीपी जीत गया बिकॉज माओ ज़ेडोंग करिश्मेटिक लीडर थे, सारे पेजेंट्स, बिकॉज उसमें चाइना एक तरीके की एग्रीकल्चर सोसाइटी थी, तो सारे पेजेंट्स सीसीपी के साथ खड़े हो गए थे। सो चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी जीत गई और अपने आप को एस्टैब्लिश कर ली चाइना में, और ये जो केएमटी थी, जो लिबरल प्रिंसिपल्स थी, डेमोक्रेसी को सपोर्ट करती, सेक्युलरिज्म को सपोर्ट करती थी, ये भाग के चली गई ताइवान में और ताइवान में अपने आप को एस्टैब्लिश कर ली। तो इसीलिए चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी चाइना को क्या कहते हैं, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना, और जो केएमटी जो ताइवान में है इसको क्या कहती है, रिपब्लिक ऑफ चाइना। ठीक है, तो ये इस तरीके से दो है, चाइना कहता है कि ताइवान मेरा ही है, बट ताइवान कहता है कि नहीं, आई एम इंडिपेंडेंट कंट्री, दैट आई एम द रियल चाइना, एंड चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी से दैट आई एम द रियल चाइना एंड दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ माई चाइना। So this is known as PRC, और इसको कहते हैं लोग Republic of China. Now, history of Taiwan. तो Taiwan क्या है? Officially known as a Republic of China. इसको 1949 में बनाया गया था. In 1949, Chinese Communist Party, CCP Army, Chinese Communist Party defeated it. ठीक है. तो ये था आपका. ठीक है. तो इस तरीके से चाइना का फॉर्मेशन हुआ था आपका. तो मतलब एक पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना है और एक तरफ आपका रिपब्लिक ऑफ चाइना है. और चाइना का आपको पता है फेमस पॉलिसी वन चाइना पॉलिसी. तो वन चाइना पॉलिसी किसका है ये? चाइना का. कौन सा चाइना का? पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना का, जो रियल में भी उतना बड़ा चाइना है. तो चाइना क्या कहता है कि भाई हम फॉलो करते वन चाइना पॉलिसी. वन चाइना पॉलिसी के अंदर कि अगर कोई भी कंट्री डिप्लोमेटिक रिलेशंस बनाया विद ताइवान, that is a republic of china, then I will end all kind of diplomatic engagement with that particular country. For example, kal ko maan lo india ne apne diplomatic relations bana liya taiwan ke sath, then that means ki china will end all the diplomatic relations with india. theek hai. so although india accepts one china policy and india accepts people's republic of china as a real china, but still we have engagements, but we do not have diplomatic engagements. तो हमारा अभी भी इनफॉर्मल वे में इंगेजमेंट होता है. वी हैव इकोनॉमिक रिलेशंस, वी हैव अदर रिलेशंस, बट डिप्लोमेटिक रिलेशंस केवल कुछ ही कंट्रीज के पास हैं. ठीक है. अब हम लोग बात करते हैं यूएस एंड ताइवान का रिलेशन. तो 1945 में
ताइवान को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का एक परमानेंट मेंबर बनाया गया था. दिस इज वेरी शॉकिंग बट दैट्स ट्रू, क्योंकि उस समय ताइवान वॉज बींग सपोर्टेड बाई यूएस 1971 में. अब पता है आपको क्या एक्सेस हुआ ना, यूएस, चाइना, पाकिस्तान. तो इस समय बिकॉज द वर्ल्ड ऑर्डर चेंज, ताइवान को एक्सपेल कर दिया गया यूनाइटेड नेशन से. और अब यूएस किसको रियल चाइना मानने लगा, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को. और यहीं पे पीआरसी को आगे जाके यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर भी बना दिया गया. यह था यूएस का एक बहुत बड़ा शिफ्ट इन इट्स फॉरेन पॉलिसी. सो फ्रॉम रिकॉग्नाइजिंग द रिपब्लिक ऑफ चाइना दैट इज ताइवान एज द रियल चाइना, मूविंग टूवर्ड्स एक्सेप्टिंग पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना एज द रियल चाइना. 1979 में फिर रिलेशनशिप और चाइना और इंडिया का बढ़ता है, चाइना यूएस का बढ़ता है, फॉर्मलाइज इन वन चाइना पॉलिसी यूएस नाउ एक्सेप्ट्स. नाउ यूएस हैव एक्सेप्टेड द वन चाइना पॉलिसी. बट उसके बाद स्टिल इंडिया चाइना का, यूएस का ताइवान के साथ रिलेशंस एस्टैब्लिश था कुछ एक्ट्स के थ्रू. ताइवान रिलेशंस एक्ट एंड ताइपी एक्ट जो सबसे लेटेस्ट एक्ट है. और ताइपी एक्ट के अंदर बेसिकली ये कहा गया है कि यूएस विल प्रोवाइड ऑल काइंड ऑफ सोफिस्टिकेटेड वेपन्स टू ताइवान सो दैट ताइवान कैन एंश्योर इट्स सॉवरेनिटी फ्रॉम द एग्रेसिव चाइना. तो ताइपी एक्ट 2019 वाज अ वेरी अगेन अ बिग टर्निंग पॉइंट कि अब एक तरीके से जो यूएस जो था वो चाइना की तरफ हो गया था. नाउ इट्स अगेन कमिंग बैक टू ताइवान बिकॉज इट नोज दैट चाइना कैन एक्वायर ताइवान एंड चाइना नीड्स टू सपोर्ट ताइवान क्योंकि ताइवान बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ ताइवान इज फर्स्ट इट इज डेमोक्रेटिक कंट्री एंड दैट्स वाई इट इज वेरी क्लोज टू चाइना. एंड सेकेंड सेमी कंडक्टर के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंडेंस है यूएस का ताइवान के लिए. ठीक है, तो बाइडेन ने कहा यूएस विल डिफेंड ताइवान अगेंस्ट चाइना. बट पेलोसी का जो पता है आपको, यूएस की जो स्पीकर थी पेलोसी विजिट टू ताइवान 25 साल में सबसे पहली बार को इतने हाईएस्ट रैंकिंग ऑफिसर्स को विजिट करना हुआ. चाइना ने क्या कहा वॉशिंगटन को कि भैया आग के साथ मत खेलो, डू नॉट प्ले विथ फायर. बीजिंग विल नॉट हेजिटेट टू स्टार्ट अ वॉर इफ ताइवान डिक्लेयर्स इंडिपेंडेंस. दैट वाज अगेन अ वेरी बिग मैसेज. 2023 में यूएस स्पीकर्स मैकार्थी मिट्स ताइवान साई डिस्पाइट चाइना स्पेशल. अभी आपको पता है रिसेंटली न्यूज में था जब ताइवान की प्रेसिडेंट यूएस विजिट पे थी उस पूरे कॉन्टिनेंट में, तो वहां पे फिर अगेन स्पीकर से मिली. चाइना ने कहा था कि मत मिलना, लेकिन डिस्पाइट बींग ताइवान प्रेसिडेंट मिली और चाइना ने उसके बाद प्रेसिजन मिसाइल स्ट्राइक्स किया ताइवान के ऊपर, प्रोवोक किया ताइवान को. ठीक है, तो ये एक तरीके से यूएस का पॉलिसी है ताइवान के लिए, आपको समझ गया. तो पहले ताइवान को मानता था, 1971 में ताइवान को उठा के फेंक दिया, वन चाइना पॉलिसी मान लिया और असली चाइना किसको मान लिया, पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना में, उसको यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल मेंबरशिप हो गया. उसके बाद यूएस और चाइना का रिलेशन काफी बढ़ा. लेकिन अब जब यूएस चाइना के बीच में प्रॉब्लम्स आ रहे तो यूएस अगेन स्टार्ट टू प्ले द ताइवान कार्ड. इससे ताइवान अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा हो गया एंड यूएस इज ट्राइंग टू पाइवट टूवर्ड्स अगेन ताइवान. और ताइवान को काफी ज्यादा सपोर्ट कर रहा है, डिफेंस फेमस बहुत ज्यादा सप्लाईज दे रहा है. बाइडेन ने कहा है कि आई विल प्रोटेक्ट यू. ठीक है, तो ये एक तरीके से यूएस यू नो पॉलिसी ऑफ डांसिंग हेयर एंड देयर बिकॉज यूएस ऑलवेज लुक्स फार मोर अहेड देन एनी अदर कंट्री स्टार्ट्स टू थिंक. जहां हमारा सोचना खत्म होता है वहां से इनफैक्ट यूएस शुरू करता है अपने सोचना. दैट्स वाई यूएस हैज बीन वन ऑफ द मेजर हेजेमेनिक पावर सिंस सेकेंड वर्ल्ड वॉर. इंडिया एंड ताइवान का रिलेशन अगेन इंडिया एंड ताइवान के बीच में, क्योंकि आपको पता है इंडिया ने तो 1950 में ही हमने पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को रियल चाइना मान लिया था. तो हमारा रिलेशनशिप तो ताइवान के साथ बिल्कुल खत्म ही था कोल्ड वॉर के समय बिकॉज ताइवान वाज ऑलवेज एंटी ऑफ चाइना. और हमारा चाइना के बिकॉज चाइना हमारा बॉर्डर है तो वी डिड नॉट वॉन्टेड टू प्रोवोक चाइना. एंड साथ ही साथ हमारा रिलेशनशिप नेहरू के समय तो ठीक ही ठाक था बिफोर 1962. तो बट कोल्ड वॉर के समय कोई भी इंगेजमेंट नहीं था. ठीक है, उसके बाद इंगेजमेंट बढ़ा, इंडिया स्टार्टेड टू इंटरैक्ट मोर एंड मोर विद ताइवान. सो नो ऑफिशियल डिप्लोमेटिक रिलेशन तो है ही नहीं बिकॉज इंडिया अगेन एक्सेप्ट्स द वन चाइना पॉलिसी. तो डिप्लोमेटिक रिलेशंस तो है नहीं. बट डिस्पाइट दैट वी हैड मेनी अदर चैनल्स ऑफ कम्युनिकेशंस लाइक इंडिया ताइपी एसोसिएशन है ताइपी में. ताइपी इकोनॉमिक एंड कल्चरल सेंटर है जो कि ताइवान गवर्नमेंट का रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस है, नॉट एम्बेसी है बिकॉज एम्बेसी इज अगेन अ डिप्लोमेटिक चैनल. तो ये सब इनफॉर्मल चैनल्स हैं. 2020 में देखो टू इंडियन MPs फर्स्ट टाइम वर्चुअली अटेंडेड द स्वेरिंग इन सेरेमनी ऑफ ताइवान प्रेसिडेंट. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था. उसमें एक मीनाक्षी लेखी थी जो अभी MOS भी है, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स में. फर्स्ट कंट्री टू सेंड मेडिकल इक्विपमेंट टू इंडिया. ठीक है, सो दैट्स वाई ताइवान के साथ हमारा अनऑफिशियल लेवल पे काफी ज्यादा रिलेशनशिप अभी रिसेंटली भी काफी ज्यादा बढ़े हैं. ठीक है, तो इंडिया ऑल्दो एक्सेप्ट वन चाइना पॉलिसी
इंडिया डज नॉट हैव एनी डिप्लोमेटिक ऑफिशियल डिप्लोमेटिक रिलेशंस बट स्टिल इंडिया हैज इनफॉर्मल अनऑफिशियल रिलेशनशिप्स वी हैव टू ऑफिसेज वन इंडियन ऑफिस इन ताइपी इंडियन ताइपी एसोसिएशन एंड ताइवान रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस इन इंडिया ताइपी इकोनॉमिक एंड कल्चरल सेंटर लेकिन आपको इंडिया जो है एक स्मार्ट पॉलिसी है कि न्यू दिल्ली हैज स्टार्टेड टू स्टॉप मेंशनिंग वन चाइना पॉलिसी तो इंडिया वन चाइना पॉलिसी मानता है बट अपने स्टेटमेंट्स में कहता नहीं है अगेन इंडिया ऑल्सो ट्राइंग टू प्ले दैट साइकोलॉजिकल गेम ये कब हुआ था ये जब हुआ था जब चाइना ने अरुणाचल प्रदेश के लोगों को स्टेपल वीजाज देने लगा स्टेपल पासपोर्ट्स तो एज ए रिटेलिएशन इंडिया ने वन चाइना पॉलिसी अब कहता नहीं है इंडिया तो आप देखोगे जब भी आप इंडिया के एम्बेसी का स्टेटमेंट देखोगे डिप्लोमेटिक स्टेटमेंट देखोगे तो इंडिया से दैट वी एक्सेप्ट द स्टेटमेंट विच वी हैव बीन एक्सेप्टिंग एज ऑफ नाउ बट वी डोंट नीड टू रिट्रिएट द स्टेटमेंट अगेन एंड अगेन तो कुछ है नहीं हम वही मानते हैं बट हम कह नहीं रहे हैं एक तरीके से अगेन प्रोवोक कर रहे हैं कुछ हद तक चाइना को यार तुम हमें प्रोवोक करोगे तो हम भी इस तरीके का माइंड गेम्स खेलेंगे ठीक है सो इंडिया एक्सेप्ट्स वन चाइना पॉलिसी बट इंडिया डज नॉट हैव एनी काइंड ऑफ इंडिया डज नॉट यूज दिस कॉन्सेप्ट एज ऑफ नाउ एस्पेक्ट्स ऑफ रिलेशनशिप में स्ट्रेटेजिक एस्पेक्ट है भाई इंडिया का चाइना थ्रेट है ताइवान के लिए भी चाइना थ्रेट है इकोनॉमिक एस्पेक्ट में इंडिया का एक्ट ईस्ट पॉलिसी और ताइवान का न्यू साउथबाउंड पॉलिसी है तो दोनों में कन्वर्जेंसेस है ताइवान का इलेक्ट्रिकल सोफिस्टिकेशन है सेमीकंडक्टर्स में इंडिया इज गोइंग विद दिस डिजिटल इंडिया तो वहां पे दोनों का कन्वर्जेंसेस है बायो फ्रेंडली टेक्नोलॉजीज टू क्लाइमेट चेंज ट्रेड रिलेशनशिप हमारा एक बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट भी रहा है और शेयर्ड वैल्यूज डेमोक्रेसी सेक्युलरिज्म रूल ऑफ लॉ तो इन हिसाब से एस्पेक्ट्स ऑफ रिलेशनशिप रहा है नाउ व्हाट इज अ वे अहेड कैसे इंडिया के पास क्या क्या सॉल्यूशंस है चाइना को टैकल करने के लिए सबसे पहले क्या है कि अगेन बैलेंसिंग के साथ जाओ इंटरनल बैलेंसिंग करो और अपने इकोनॉमिक डेवलपमेंट करो और एक्सटर्नल बैलेंसिंग में हैव अ गुड रिलेशनशिप बिकॉज दिस इज अ मल्टीपोलर वर्ल्ड और द वर्ल्ड इज अ फुल ऑफ कॉन्ट्रडिक्शंस एंड यू हैव टू एक्सप्लॉइट ऑल दोज अपॉर्चुनिटीज ऑल दोज कॉन्ट्रडिक्शंस विच फुलफिल्स योर नेशनल इंटरेस्ट हेंस इंडिया शुड गो फॉर बोथ द बैलेंसिंग इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल बैलेंसिंग सेकंड कम्स अ रिजॉल्व अ बॉर्डर डिस्प्यूट को आप रिजॉल्व करो चाइना को आप फोर्स करो कि जो भी स्टेटस को आपने चेंज किया उसको वापस रिस्टोर करें सो चाइना शुड रिस्टोर द स्टेटस को एंटे अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को आप ज्यादा फोर्टिफिकेशन करो बिकॉज चाइना ऑलवेज सफर फ्रॉम दैट मलक्का डिलेमा और इसके लिए हमारे एक बहुत इंपॉर्टेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन दैट इज अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को हम और अच्छे से एक्सप्लॉइट कर सकते हैं 2+1 पार्टनरशिप हम लोग अफगानिस्तान में कर सकते हैं 2+1 पार्टनरशिप बेसिकली क्या होता है व्हेन इंडिया ट्राइज टू हैव अ पार्टनरशिप विद कंट्रीज लाइक जापान क्योंकि जापान के पास पैसा इंडिया के पास लेबर है तो किस तरीके से दोनों मिलके किसी थर्ड डेवलपिंग कंट्री में हम लोग पार्टनरशिप कर सकते हैं अफगानिस्तान अफ्रीकन कंट्री सो 2+1 पार्टनरशिप और एस जयशंकर ने कहा है कि 3M फॉलो होना चाहिए म्यूचुअल सेंसिटिविटीज म्यूचुअल रिस्पेक्ट एंड म्यूचुअल इंटरेस्ट्स ठीक है सो इसके साथ हम लोग रिलेशनशिप्स को अपने नॉर्मल कर सकते हैं सो ये है आपको इंडिया चाइना ताइवान यूएस इन सारे कॉम्प्लेक्सिटीज रशिया ये काफी बड़ा टॉपिक है बट इतना भी एवरीवन शुड नो बिकॉज दिस इज वन ऑफ द रिलेशनशिप विच इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप एंड द बिगेस्ट फॉरेन पॉलिसी चैलेंज फॉर इंडिया एंड इंडिया एंड नॉट ओनली इंडिया इनफैक्ट द एंटायर वर्ल्ड इज फेसिंग दिस काइंड ऑफ थ्रेट एंड एवरी कंट्री इज ट्राइंग टू लेवरेज और टू मेक सम काइंड ऑफ प्लान टू काउंटर दिस राइजिंग चाइनीज इन्फ्लुएंस एंड इंडिया इज ऑल्सो ट्राइंग टू डू द सेम And I hope that both the countries' relationship improve because the both countries should understand that Asia is big enough for both elephant and the dragon to dance. And hence, in this context, I would highly recommend that both the leadership and especially the leadership from the Chinese side show pragmatism, show respect for India and be tolerant towards India's rise also because India has always been supportive of Chinese growth, unlike the Chinese counterparts. So I think so. This is a time that Chinese statesmanship shows that kind of, respect, gets out of that great power politics and try to support India because, you know, that if you are going to fight, then both will be collapsed. So both will live or both will perish together. It's up to the choice of both the leaders, how they're going to build or shape the future. I hope you like this lecture. Please like the channel, subscribe the channel, and get in touch with me if you have any kind of problem related to international affairs. Thank you. See you again. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.